विद द हेल्प ऑफ स्ट्रॉन्ग मसल्स, स्ट्रॉन्ग मसल्स के साथ अटैच होते हैं। बर्ड्स यूज दीज मसल्स टू मूव देयर विंग, और बर्ड इन्हीं मसल्स को, जैसे हम हाथ हिलाते हैं, हमारी हाथ में जो मसल्स हैं वो अप एंड डाउन के लिए हेल्प करते हैं हमें, वैसे ही बर्ड्स की जो बॉडी होती है वो मसल्स जब मूव करती हैं तो क्या होता है, विंग्स मूव होते हैं। वाइल फ्लाइंग अ बर्ड फ्लैप्स इट्स विंग्स अपवर्ड्स एंड डाउनवर्ड्स। जब भी बर्ड उड़ती है तो वो अपने विंग्स को दो डायरेक्शन में फ्लैप करती है, अपवर्ड डायरेक्शन में ऊपर की तरफ और डाउनवर्ड डायरेक्शन में नीचे की तरफ। द अपवर्ड मूवमेंट ऑफ विंग इज कॉल्ड अपस्ट्रोक। जो अपवर्ड मूवमेंट की तरफ विंग करती हैं, फ्लैप करती हैं, तो उसे अपस्ट्रोक बोला जाता है। Nests of birds. Birds build nest using leaves, straws, twigs, wool, cotton and thread. जितने भी birds होती हैं वो अपना घोंसला बनाने के लिए, अपना नेस्ट बनाने के लिए leaves का यूज़ करती हैं, straws का यूज़ करती हैं, twigs मतलब टहनियाँ होती हैं, straws मतलब जो भूसा होता है ना, उनको बोला जाता है सूखा वाला, जो ग्रास मतलब डंगाल होती है जो फसल काटने के बाद होता है, या पैरा भी बोला जाता है। वुल का यूज़ करती हैं, कॉटन का यूज़ करती हैं और थ्रेड का यूज़ करती हैं। बर्ड टेक केयर टू बिल्ड देयर नेस्ट इन प्लेसेस सेफ फ्रॉम डेंजर एंड बैड वेदर। जैसे कि ह्यूमन बींग्स होते हैं वो क्या करते हैं, अपना घर बनाते हैं, घर के अंदर रहते हैं। क्यों रहते हैं? ताकि वो डेंजर से और बैड वेदर से बच सके। सिमिलरली बर्ड्स बिल्ड देयर नेस्ट इन सच प्लेसेस वेयर द बर्ड्स सेफ फ्रॉम डेंजर एंड बैड वेदर। जहाँ पर जो चिड़िया होती हैं वो सेफ रहती हैं खतरों से और बैड वेदर से, तो ऐसी जगहों पर वो अपना घर खुद बनाती हैं। वी कैन सी बर्ड्स नेस्ट ऑन ट्रीज। आपने जब भी ट्रीज देखे हैं, ट्रीज पे एक दो घोंसले आपको ज़रूर दिखे होंगे, नेस्ट ज़रूर दिखे होंगे। ऑन द टेरेसेस ऑफ बिल्डिंग्स, बिल्डिंग के टेरेस पे भी वो अपना नेस्ट बनाती हैं। एंड समटाइम्स इवन ऑन सीलिंग फैंस, और कई बार सीलिंग फैंस में भी वो अपना घोंसला बनाती हैं। बर्ड्स ले एग्स इन देयर नेस्ट, और बर्ड्स क्या करती हैं, उसमें फिर एग अंडे देती हैं अपने, ठीक है। अ टेलर बर्ड यूजेस इट्स बीक लाइक अ निडल टू स्यू leaves together to build a nest. जो टेलर बर्ड होती है, look at in this picture, a tailor bird is there, she is sewing the leaves together with the help of thread. यहाँ पर देखो टेलर बर्ड जो है वो अपनी बीक से दो पत्तियों को जोड़कर अपना नेस्ट बना रही है। और यूज क्या करती है, इट ऑल्सो यूजेस मटेरियल सच एज थ्रेड्स एंड वुल्स टू स्यू द लीव्स। और ये दोनों पत्तियों को सिलने के लिए क्या यूज करती हैं, धागा, थ्रेड या फिर वुल, जहाँ से भी उनको मिल जाए वो लेके आती है, और बीक में सुई की तरह बीक का यूज करते हुए दोनों पत्तियों को जोड़ के अपना नेस्ट बनाती है। दैट इज व्हाई इट इज कॉल्ड टेलर बर्ड। नाउ नेक्स्ट इज अ वीवर बर्ड। वीवर मीन्स बुनकर, जो बुनती हैं, जैसे हम स्वेटर बुनते हैं ना, वैसे वीवर बर्ड। वीवर बर्ड यूजेस इट्स बीक टू वीव पीसेस ऑफ लीव्स, ग्रास और ट्विग्स टू बिल्ड अ नेस्ट। जो वीवर बर्ड्स होती हैं वो क्या करती हैं, अपनी बीक से लीव्स, ग्रास और ट्विग्स मतलब टहनियों को आपस में मिला के अपने नेस्ट को बुन के बनाती हैं। द नेस्ट हैज एन ओपनिंग थ्रू विच द बर्ड्स एंटर। और जो उनका घोंसला होता है उसमें क्या होता है, एक ओपनिंग भी होती है जिससे कि बर्ड एंटर करते हैं, जैसे कि दरवाजा, ठीक है। नाउ नेक्स्ट इज अ वुडपेकर यूजेस इट्स बीक टू पेक इनटू ट्री ट्रंक्स एंड मेक अ होल फॉर अ नेस्ट। जो वुडपेकर होती है, सी इन दिस पिक्चर वुडपेकर मेकिंग इट्स नेस्ट। वुडपेकर जो होती है वो ट्री का जो ट्रंक होता है उसको क्या करती हैं, अपने बीक से पैक करते हुए, छेद करते हुए उसमें होल बनाती हैं। इट यूजेस दिस होल एज अ नेस्ट एंड लाइन्स इट विथ फाइन स्ट्रिप्स ऑफ वुड। और ये क्या करती हैं कि अब जो होल हो जाता है उस होल को अपना नेस्ट बना लेती हैं। मतलब वुड पेकर बीक का यूज करती है ट्री के ट्रंक में छेद करने के लिए, और जब वो छेद हो जाता है, होल हो जाता है, तो उसको अपना नेस्ट बना लेती हैं। एंड लाइन्स इट विद फाइन स्ट्रिप्स ऑफ वुड, और पतली पतली लकड़ियां उसमें लगाती हैं। इस तरीके से वो अपना नेस्ट। Now penguins lives in very cold places. As it difficult to find twigs, grass or straw in such places, penguins collect
stones and pebbles and make their nests on the ground। पेंगुइन्स जो होती हैं वो भी बर्ड होती हैं और पेंगुइन्स बहुत ज़्यादा कोल्ड प्लेसेस पे रहती हैं, बहुत ठंडी जगह पे रहती हैं। एज इट डिफ़िकल्ट टू फाइंड ट्विग्स, और ठंडी जगहों में उसके लिए डिफ़िकल्टी होती है घास को ढूंढना, ट्विग्स को ढूंढना या फिर स्ट्रॉ को ढूंढना। तो पेंगुइन्स क्या करता है अपना नेस्ट बनाने के लिए वो कलेक्ट करता स्टोन्स को, पत्थर्स को और पीबल्स को, छोटे छोटे कंकड़ को, एंड मेक देयर नेस्ट ऑन द ग्राउंड, और वो ग्राउंड में अपना नेस्ट बनाता है। सी लुक एट इन दिस पिक्चर, पेंगुइन्स मेक नेस्ट ऑफ स्टोन्स एंड पीबल्स। जो पेंगुइन्स होते हैं वो क्या करते हैं स्टोन्स और पीबल्स को कलेक्ट करके ग्राउंड के ऊपर रख कर अपना नेस्ट बनाते हैं। नाउ नेक्स्ट इज बुलबुल। स्पैरोज, बुलबुल्स एंड हमिंगबर्ड्स मेक कप शेप्ड नेस्ट। जो स्पैरोज होती हैं छोटी, आपने ब्राउन कलर की चिड़िया देखी होगी, मोस्टली दिखती है वो हमेशा। बुलबुल होगी, बुलबुल्स जो होती हैं, और हमिंग बर्ड्स जो होती हैं वो क्या करती हैं कप शेप्ड नेस्ट बनाती हैं। दिस इज मोस्ट कॉमन टाइप ऑफ नेस्ट, और ये बहुत कॉमन है, हर कोई मतलब मोस्टली जो बर्ड्स होती हैं वो कप शेप्ड ही बनाती हैं। द कप शेप्ड नेस्ट प्रोटेक्ट्स द एग एंड बेबी बर्ड्स एंड कीप्स देम फ्रॉम फॉलिंग ऑफ। और कप शेप जो नेस्ट होता है वो इसलिए बनाया जाता है ताकि उसमें जो एग हैं और जो बेबी बर्ड्स हैं वो उसमें प्रोटेक्ट रह सके, मतलब उनको सेफ रह सके और वो नीचे गिरने से बच सके, इसलिए कप शेप नेस्ट मोस्टली स्पैरोज, बुलबुल्स और हमिंगबर्ड्स बनाती हैं, और दिस इज द मोस्ट कॉमन टाइप ऑफ नेस्ट। नाउ वी हैव टू लर्न अबाउट सम स्पेशल फीचर्स ऑफ बर्ड्स। बर्ड्स के कुछ स्पेशल फीचर्स हमें पढ़ने हैं। ऑस्ट्रिचेस, ईमूस एंड पेंगुइन्स आर बर्ड्स दैट कैन नॉट फ्लाई। फ्लाइटलेस जो बर्ड आपने अभी पढ़ा था कि द बर्ड्स दैट कैन नॉट फ्लाई इज कॉल्ड फ्लाइटलेस बर्ड्स। तो उनके एग्जाम्पल्स कौन कौन होती हैं फ्लाइटलेस बर्ड? ऑस्ट्रिचेस, ईमूस एंड पेंगुइन्स। ये उड़ नहीं सकती इसलिए ये फ्लाइटलेस बर्ड्स होती हैं। ऑस्ट्रिच इज द लार्जेस्ट बर्ड, इट लेज द लार्जेस्ट एग। आप सभी ने पढ़ा होगा ऑस्ट्रिच जो है वो सबसे लार्जेस्ट बर्ड होती है और सबसे लार्जेस्ट एग ले करती है, मतलब सबसे लार्जेस्ट एग होता है ऑस्ट्रिच का। अ कुकू डज नॉट बिल्ड अ नेस्ट। जो कुकू होती है, जो कोयल होती है, वो कभी भी अपना घोंसला नहीं बनाती। इट लेज एग्स इन द नेस्ट ऑफ अदर बर्ड्स। वो हमेशा क्या करती है, वो जितने दूसरे बर्ड्स होते हैं उनके नेस्ट में जाकर अपने अंडों को दे के आ जाती है, मतलब ले करती है वहाँ पर एग। पैरट्स कैन इमिटेट आवर वॉइस एंड टॉक लाइक अस। पैरट सभी ने देखा होगा, और पैरट की एक खासियत है कि वो इमिटेट कर सकता है। इमिटेट मतलब नकल कर सकता है, हमारी वॉइस की नकल कर सकता है और हमारी तरह बातें भी कर सकता है। पिजन्स कैन फ्लाई फॉर लॉन्ग डिस्टेंसेस। जो पिजन होते हैं वो बहुत लंबे डिस्टेंस तक, लॉन्ग डिस्टेंस तक फ्लाई कर सकते हैं। बिकॉज ऑफ दिस दे वर earlier used to carry letters and messages to far away places। और उनकी इसी ज़्यादा लॉन्ग डिस्टेंस तक फ्लाई करने की वजह से पहले के ज़माने में जब राजा महाराजा थे तब उस समय पोस्टमैन नहीं होते थे, तो उस समय पिजन को पोस्टमैन बना के वो अपने लेटर्स और मैसेजेस एक जगह से दूसरी जगह भेजते थे। पीकॉक इज़ द नेशनल बर्ड ऑफ इंडिया। पीकॉक आप सभी को मालूम है हमारे इंडिया का नेशनल बर्ड है। इट हैज़ ब्यूटीफुल फैदर्स, और उसके जो फैदर्स हैं वो बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल होते हैं। हमिंग बर्ड इज़ द स्मॉलेस्ट बर्ड इन द वर्ल्ड। जो सबसे छोटी बर्ड है, सबसे लार्जेस्ट हो गई ऑस्ट्रिच, और सबसे छोटी बर्ड होती है हमिंग बर्ड, और इट कैन इवन फ्लाई बैकवर्ड्स। और हमिंग बर्ड की एक और खासियत होती है कि वो क्या होती है, पीछे की तरफ उड़ सकती है। Many birds fly, such as cranes, long distance for food, shelter, and to escape unfavorable weather condition. This is called migration. जब बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है, जब unfavorable weather conditions होते हैं, तो बहुत सारी ऐसी birds होती हैं जो long distance तक, बहुत दूर तक ट्रैवल करते हुए अपने फूड और शेल्टर के लिए वहाँ से चली जाती हैं, और दिस इज कॉल्ड माइग्रेशन। मतलब अनफेवरेबल कंडीशन की वजह से कोई अपनी प्लेस को छोड़ के दूसरी जगह चले जाता है, उसे माइग्रेशन बोलते हैं। Owls cannot swivel their eyes. Swivel means to turn around one without moving the other. मतलब एक आंख नहीं to turn around one, एक आंख अपनी पूरी ना घुमा के। They can move their heads completely around to see straight behind them.
अगर उसके पीछे कुछ है तो वो completely अपनी हेड को टर्न कर सकता है। Now next is parental care in birds. After the eggs are laid in the nest, one of the parent birds sits on it to keep it warm. Parental care, जिस तरीके से आपके पेरेंट्स जो होते हैं आपकी केयर करते हैं, सिमिलरली जो बर्ड्स होते हैं वो भी अपने बच्चों की केयर करते हैं। तो अभी हमें वही पढ़ना है कि पेरेंटल केयर कैसे करते हैं बर्ड्स अपने बच्चों की। आफ्टर द एग्स आर लेड इन द नेस्ट, जब नेस्ट में अंडे वो दे देते हैं, वन ऑफ द पेरेंट बर्ड सिट्स ऑन इट टू कीप इट वार्म। तो दो जो पेरेंट्स होते हैं उनमें से एक पेरेंट क्या करता है, उस एग के ऊपर बैठता है ताकि उसको वार्म मिल सके, गर्मी मिल सके। द चिक ग्रोज इनसाइड एंड द एग हैचेस आफ्टर सम डेज। और धीरे धीरे उस गर्माहट के कारण, उस वार्मथ के कारण जो चिक होते हैं वो ग्रो करने लगते हैं एग के अंदर। एंड द एग हैचेस आफ्टर सम डेज, और कुछ दिनों के बाद वो एग हैच हो जाता है, मतलब टूट जाता है, और उसमें से चिड़िया के जो बच्चे हैं वो बाहर निकल आते हैं। In most birds, both parents look after their chicks, feed them and also protect them from danger. और ये जो इनमें क्या होता है, सभी बर्ड्स में both parents, दोनों पेरेंट्स जो होते हैं, मतलब मदर और फादर दोनों, look after their chicks, अपने बच्चों के तरफ दोनों ध्यान रखते हैं, feed them, उन्हें खाना खिलाते हैं, and also protect them from danger, और उन्हें डेंजर से भी बचाते हैं। Now our next topic is caring for birds and animals. हमें birds और animals की कैसे केयर कर सकते हैं वो हमें देखना है। Like animals, birds also need to be looked after, especially during the hot summer month. अभी भी आपने hot summer month चल रहा है, और जिस तरीके से animals को ध्यान देने की ज़रूरत है, एनिमल्स का ध्यान रखने की ज़रूरत है, सिमिलरली बर्ड्स का भी हमें ध्यान रखना चाहिए, स्पेशली जब समर सीजन हो। Placing bird baths in open places around the houses and gardens are one way of helping thirsty birds. See, bird bath. Look at in this picture, bird bath. It is already given there. जो बर्ड बाथ होता है, अगर आप उसको अपने ओपन प्लेसेस में रखते हैं या गार्डन में रखते हैं, तो जितनी भी थर्स्टी बर्ड्स होती हैं, जितनी भी बर्ड्स प्यासी होती हैं, उनके लिए वो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो जाता है कि वो उस बर्ड बाथ में से पानी पी लेती हैं। ठीक है। बर्ड्स बाथ्स आर स्मॉल शैलो कंटेनर्स कंटेनिंग वाटर। बर्ड बाथ क्या होता है, एक स्मॉल छोटा गहरा कंटेनर होता है, शैलो मीन्स गहरा कंटेनर होता है जिसमें कि पानी डाला जाता है। बर्ड्स ड्रिंक वाटर, बर्ड्स उसमें से क्या करती हैं, पानी पीती हैं। बाथ एंड कूल देमसेल्व्स, और बाथ पी लेती हैं ताकि वो अपनी बॉडी को कूल कर सके, इसलिए उन्हें बर्ड बाथ भी कहा जाता है। Along with bird baths, we should also place trays containing seeds to feed hungry birds. Such trays are called bird feeders. Bird bath जब हम रखते हैं तो उसके साथ हमें एक क्या करना चाहिए, एक फीडर भी रखना चाहिए। फीडर मतलब जिसमें कि हम खाना डाल सकें और बर्ड्स उसमें से खाना जो सीड्स हैं उन्हें खा सकें। Along with bird baths, we should also place trays. बर्ड्स बाथ के अलावा हमें क्या करना चाहिए, एक ट्रे भी प्लेस करनी चाहिए जिसमें कि सीड्स हो। सीड्स मतलब जिसमें कि बीज हो, टू फीड हंग्री बर्ड्स, जिससे क्या हो, जितनी भी हंग्री बर्ड्स हैं, भूखी बर्ड्स हैं, वो उस दानों को, उन सीड्स को खा सके। सच ट्रेज आर कॉल्ड बर्ड फीडर्स। तो उन ट्रेज को क्या बोला जाता है, बर्ड फीडर्स कहा जाता है। तो आप बर्ड्स की टेक केयर कैसे कर सकते हैं, दो चीज़ों का ध्यान रखना है। एक हॉट समर डेज में आपको बर्ड बाथ रखना है, एक शैलो कंटेनर रखना है जिसमें कि पानी भरा हो, और एक बर्ड फीडर रखना है, बर्ड फीडर जिसमें कि आप उन्हें सीड्स और ग्रेन्स दे सके ताकि जितनी भी हंग्री बर्ड्स हैं वो वहाँ से अपना खाना ले सके। Now you should take care of your pets in the following ways. Following ways मतलब कुछ तरीके हैं जिनसे आप अपने पेट्स का ध्यान रख सकते हैं। फीड योर पेट रेगुलरली। अगर आप अपने घर में कोई पेट रखते हैं तो उन्हें क्या रेगुलरली आपको खाना खिलाना चाहिए। यू शुड क्लीन एंड बाथ योर पेट। अपने बात को
अपने पैट को डेली क्लीन करना चाहिए और उन्हें बाथ कराना चाहिए। कीप देयर होम क्लीन, और जिसमें वो रहते हैं वो जगह को भी क्लीन रखनी चाहिए। डू नॉट बी क्रूअल टू एनिमल्स, एनिमल्स के साथ क्रूअल नहीं होना चाहिए, उनको मारना नहीं चाहिए। नेवर हिट देम, उनको कभी मारना नहीं चाहिए। टेक देम टू अ वेटनरी डॉक्टर इफ दे आर सिक, अगर वो सिक हैं तो आपको क्या करना चाहिए, उन्हें वेटनरी डॉक्टर के पास दिखाना चाहिए। So now our chapter is completed.